नमस्कार, मैं हूं सुभाशीष दत्ता, डेप्यूटी एडिटर जागरण न्यू मीडिया के साथ और आप देख रहे हैं जागरण डायलॉग्स। आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं गले की खराश और खांसी जुकाम से जुड़े लक्षण, कारण और उपचार के बारे में। आज हमारे साथ एक खास मेहमान है जिनका मैं आपके से परिचय कराना चाहूंगा। वी हैव विद अस डॉक्टर राजीव गुप्ता, डिपार्टमेंट ऑफ इंटरनल मेडिसिन, सीके बिरला हॉस्पिटल, न्यू दिल्ली। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार। समय को शुक्रिया। जाया ना यस। यस सर, समय को जाया ना करते हुए हम सवालों का सिलसिला शुरू करते हैं। सो डॉक्टर साहब, सोर थ्रोट या गले की खराश जिसे हम जानते हैं एक बहुत ही कॉमन समस्या है। विंटर्स में खास करके लोग ज्यादा फेस करते हैं इस बारे में इसको। मैं आपसे जानना चाहूंगा कि ये इतना कॉमन क्यों है और इसके क्या कॉजेज होते हैं। सोर थ्रोट मतलब गले का खराब होना, गले में खराश आना। ये वाकई एक बहुत कॉमन समस्या है और आजकल तो ये बहुत ज्यादा आपको नजर आएगी, क्योंकि अब कोरोना का वायरस का भी इस टाइम वक्त चल रहा है। तो ऑलमोस्ट हर तीसरे आदमी को और चौथे आदमी का गला खराब। अब ये इतनी कॉमन क्यों है? क्योंकि ये जनरली एक वायरल इन्फेक्शन है जो बाय कॉफ और कॉफ ड्रॉपलेट्स होती हैं, और इवन बाय स्ट्रीम ऑफ एयर व्हेन यू आर टॉकिंग लाउडली। जब आप जोर से बोल रहे होते हो या कॉफ होता है तो ड्रॉपलेट्स बनती हैं और वो काफी दूर तक ट्रेवल करती हैं। जैसे कि 6 मीटर तक भी ट्रेवल कर सकती हैं, क्लोज स्पेस होगा तो उसमें जो भी उसके अंडर कवर आएगा तो वो उसके अंदर इन्फेक्शन होने के चांस बढ़ जाते हैं। तो इमेजिन अगर 10 लोग बैठे हुए और एक को कॉफ है और वो क्लोज हुआ है, बैठा हुआ है, तो ही कैन इन्फेक्ट 10 पीपल। तो इसलिए एक से आदमी 10 में और 10 से 100 में फैलती है, और इस तरह से ऑलमोस्ट एंटायर पॉपुलेशन इज ससेप्टेबल। पूरी जो पॉपुलेशन है वो इस टाइम कफ कोल्ड के लिए बिल्कुल तैयार है। उनके ग्राउंड एनीवन कैन हैव इट एंड दैट इज व्हाई इट इज सो कॉमन। गला खराब जो है, ये ये सिम्टम जो है, ये हर एक का अलग अलग प्रेजेंटेशन है। किसी को लगता है गले में चोकिंग हो रही है, किसी को लगता है गले में कुछ अटका हुआ है, और किसी को दर्द होता है। ये दर्द होता है और गले में कुछ अटका होना या गले में चोकिंग होना या खाने में दर्द होना, कुछ खाते हैं तो खाते टाइम दर्द होता है। ये इनके साधारण सिम्टम्स। कॉज, इसके कारण क्या है? कारण है इसका सबसे पहले वायरल। यानी वायरल के अंदर आप समझिए आजकल कोरोना मेन है, कोरोना वायरस। इसके अलावा और भी वायरसेस होते हैं, जैसे कि आपका वायरस इन्फ्लुएंजा वायरस, पैरा इन्फ्लुएंजा वायरस और मेटान्यूमो वायरस, अलग टाइप के वायरसेस हैं। वायरसेस के द्वारा किया गया गला खराब सबसे कॉमन, और ये बड़ा रैपिडली फैलता है। दूसरा इन्फेक्शन होता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन। बैक्टीरिया होते हैं, स्ट्रेप्टोकोकस होते हैं। बैक्टीरिया मेन जो है स्ट्रेप्टोकोकस है। इसके अलावा और कुछ बैक्टीरिया हैं, मेन स्ट्रेप्टोकोकस है। Now, ये बैक्टीरियल इन्फेक्शंस आर आल्सो कॉमन। कॉमन प्रेजेंटेशन पेन इन थ्रोट, दर्द, गले में दर्द होता है और खाने में दर्द होता है। ठीक है, गर्दन की साइड में दर्द हो सकता है इसकी वजह से। तो ये कॉमन सिम्टम्स हैं। जो वायरल है और बैक्टीरियल, दोनों के प्रेजेंटेशन थोड़ी अलग अलग है और दोनों का इलाज बिल्कुल अलग है। तो जी अगर हम कॉज पता लगाएं तो वायरल इन्फेक्शन कॉमन होने की वजह से ज़्यादा नजर आएंगे। मोस्टली हम प्रिज्यूम करते हैं कि ये वायरल ही है। आज के डेट में जो गले खराब है वो वायरल ही है। और जो बैक्टीरियल टाइप है वो देखना पड़ता है। उसके लिए आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। अगर दर्द गले में ज़्यादा है, बुखार हो रहा है तेज, और ठंड लग रही है बुखार के साथ में, दो ये सिम्टम वायरस की भी हो सकता है, लेकिन बैक्टीरिया में ज़्यादा कॉमन, तो आपको डॉक्टर को गला दिखाना पड़ेगा। ये जरूरी है। और गला देख के गले के अंदर टॉन्सिल्स और पीछे की गले की जो दीवार है, वॉल है, पोस्टीरियर फेरिंजियल वॉल, इनको देख के हम डिसाइड करते हैं कि इसको ये वायरल लग रहा है और इसका बैक्टीरियल लग रहा है। जी। सर, धन्यवाद। आपने बहुत अच्छे से बताया कि इसके क्या कॉजेज होते हैं और इसके कारण क्या क्या होते हैं। तो सर, मैं दूसरा सवाल मेरा आपसे ये है कि क्या सोर थ्रोट से कोई गंभीर बीमारी भी हो सकती है? मतलब सोर थ्रोट से क्या कोई गंभीर प्रॉब्लम हो सकता है और हमें कौन से प्रिकॉशंस हम ले सकते हैं जिससे कि हम सोर थ्रोट को प्रिवेंट कर सकें? गंभीर कॉम्प्लिकेशंस, इनकी परेशानियां हो सकती हैं, बिल्कुल हो सकती हैं। जनरली वायरल सोर थ्रोट होते हैं वो ठीक हो जाते हैं, लेकिन वायरल सोर थ्रोट वायरल सिर्फ गले में नहीं होता, ये आगे बॉडी में भी फैल सकता है। जैसे आपने देखा था पिछली वेव जो कोरोना की आई थी, तो वो गले से शुरू होता है और लंग्स में जाके निमोनिया, और बहुत बैड निमोनिया, उसके बाद में ऑक्सीजन डाउन, फिर वेंटिलेटर, आईसीयू, वो प्रोसेस भी हो सकता है। ये प्रोसेस हो सकता है क्योंकि गले से वायरस ट्रेवल करके नीचे लंग्स में जाके डिफरेंट डिग्री ऑफ निमोनिया कर सकता है। ये तो पहला। लेकिन इसके अलावा
गले से और नाक से वायरस साइनस में भी जा सकता है, जिसे साइनोसाइटिस बोलते हैं। ये साइनस नाक के आसपास की हड्डियों में हवा के स्पेसेस हैं, हवा की पॉकेट्स बनी होती हैं, उनके अंदर इन्फेक्शन जा सकता है। यहाँ से इन्फेक्शन कान में भी जा सकता है, जिसे ओटाइटिस मीडिया बोलते हैं। यहाँ से इन्फेक्शन ब्रेन में भी जा सकता है, क्योंकि नाक और गले की जो नसें हैं वो ब्रेन से भी कनेक्टेड है। तो इवन ये ब्रेन में भी इन्फेक्शन जाके ब्रेन में एब्सेस, ब्रेन में इन्फेक्शन कर सकता है। मेनिंजाइटिस में तो सीरियस इन्फेक्शन भी हो सकते हैं, वो यहाँ पे लोकल भी हो सकते हैं और वो डिस्टेंट बॉडी के पार्ट्स में भी जा सकते हैं। सी यहाँ से ब्लड वेसल में अगर इन्फेक्शन जाता है तो इट कैन ट्रेवल एनीवेयर, ये पूरी बॉडी में कहीं भी जा सकता है। तो जनरली ये कम नजर आता है। हाँ, जिन लोगों की इम्यूनिटी कम हो या कोई और वजह हो तो ये इन्फेक्शन फैलता है। ये इंपॉर्टेंट बात है। अब प्रिवेंट करने की बात है, कैसे इससे बचा जाए। तो जैसे मैंने बताया, मोड स्प्रेड देखिए, ये वायरस बाय एयर ट्रेवल करता है, ड्रॉपलेट से ट्रेवल करता है। तो जिन लोगों को इन्फेक्शन है, गले में खराब है, उनको मास्क पहन के रहना चाहिए। खास तौर पे कम से कम 3 प्लाई वाला मास्क पहने, या एटलीस्ट N95 मिलता तो वो ज्यादा अच्छा है। तो जिसको इन्फेक्शन है वो मास्क पहने, बाकी लोग भी मास्क पहने, ताकि उनके पास वो, उनके नाक या मुंह से वायरस अंदर ट्रेवल ना करे। राइट, दैट इज अ कॉमनेस्ट मोड ऑफ प्रेजेंटेशन, और उसका प्रिवेंशन है। तो स्पेसिंग करें, कम से कम 2 मीटर की स्पेस रखें। और दूसरा है, क्लोज स्पेसेस में ना बैठें, शेयर ना करें, क्लोज डोर मीटिंग्स ना हो, ओपन में ज्यादा रहें। तीसरा आपको बताया कि ये जनरल प्रिकॉशंस क्या, ये बिसाइड्स एयर, हाथ और उससे टच से भी जाता है। एक आदमी जिसका इन्फेक्शन है, उसने नाक छुई, अब वो दूसरे से हैंडशेक कर रहा है, तो वो हैंडशेक से ट्रांसफर हो जाता है। तो बाय कांटेक्ट और फोमाइट्स, यह दूसरा मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट है। तो जिन लोग कोशिश करें हाथ ना मिलाएं, ज्यादा दूर से नमस्कार करें। दूर से मतलब दूर से 2 मीटर से दूर से नमस्कार करें। उसके अलावा अपने हाथ फ्रीक्वेंटली वॉश करें। हैंड वॉशिंग इज इक्वली इंपॉर्टेंट। सोप एंड वाटर इज गुड इनफ, सैनिटाइजर नहीं है तो सोप एंड वाटर चलेगा। तो वो इवन सोप एंड वाटर में नहीं तो रनिंग वाटर में आप हाथ वॉश कर दें, इट ऑल्सो प्रिवेंटिव। सो इन चीजों से हैंड वॉशिंग, मास्किंग, सोशल डिस्टेंसिंग, राइट, प्रिवेंशन ऑफ क्लोज डोर मीटिंग्स, ये फ्रीक्वेंट वो है जिनसे हम कर सकते हैं। एक क्वेश्चन है कि क्या इम्यूनिटी बढ़ा के हम इससे बच सकते हैं, क्या हम काढ़े पी के बच सकते हैं, या मल्टीविटामिन लेके बच सकते हैं। इसका आंसर मेरे लिए नो है। काढ़ा पीने से या मल्टीविटामिन लेने से या होम्योपैथिक मेडिसिन लेने से मैंने नहीं देखा किसी को बहुत फायदा होता है। फायदा यही है कि आप उससे बचे जिसको इन्फेक्शन, और बचने के तरीके मैंने आपको बताया। जी, ये तो प्रिकॉशंस की बात हो गई, और जैसा आपने डॉक्टर साहब अभी बताया कि बहुत ज्यादा होम रेमेडीज से इसमें फायदा नहीं आता है। मेरा दूसरा जो क्वेश्चन था ये इसी पे था कि सोर थ्रोट का ट्रीटमेंट क्या होता है, मतलब जो इसका जो बेस्ट ट्रीटमेंट है वो आप लोग क्या प्रिस्क्राइब करते हैं, और बेसिकली होम रेमेडीज अगर कुछ है, या घर पे अगर कोई थोड़ा बहुत कुछ गर्म पानी अगर पी सकता है, या हनी के साथ अगर गर्म पानी कोई पीता है, तो उससे क्या कुछ फायदा मिलता है। नाउ ट्रीटमेंट जो सोर थ्रोट का है वो डिपेंड करता है कि कारण क्या है। अगर कारण वायरल है तो ये वायरल इन्फेक्शन 5 से 7 दिन में अपने आप ठीक हो जाता है, जनरली मैक्सिमम 10 डेज। वायरल इन्फेक्शन में अगर ये माइल्ड वायरल इन्फेक्शन है, नथिंग नीड्स टू बी डन, कुछ नहीं करने की जरूरत है। ज्यादा अगर पेन होता है तो पैरासीटामोल टैबलेट ली जाती है। गागल्स कर सकते हो आप, हल्के गर्म पानी में नमक डाल के, हल्के में, या एस्पिरिन की टैबलेट डाल के। नमक ही ठीक है, एस्पिरिन भी डाल सकते हैं, लेकिन आप गरारे कर सकते हैं फ्रीक्वेंटली। गर्म पानी से गरारे करने पे आराम मिलता है गले में, क्योंकि ये बॉडी ने अपने आप नेचुरल इन्फेक्शन को निकालना है, ठीक करना है। तो बॉडी विल डिफेंड इटसेल्फ अगेंस्ट वायरल इन्फेक्शन। तो जनरल तो ये इसका इलाज है। इसमें आपको हनी या अदरक अदरक और शहद इसको मिला के लेने से भी गले में आराम मिल सकता है। ठीक है, तो वो भी दैट इज ऑल्सो पॉसिबल, वो आप यूज कर सकते हैं घर में एज ए प्रिकॉशन। लेकिन अगर वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, जो दूसरा टाइप का सोर थ्रोट है, उसमें हम लोग एंटीबायोटिक्स देते हैं। नाउ एंटीबायोटिक शुड सिर्फ बैक्टीरियल में देना चाहिए, वायरल में एंटीबायोटिक नहीं लेनी चाहिए। जो आजकल एक रॉन्ग ट्रेंड चल रहा है कि डिफरेंट एंटीबायोटिक्स, लोग कहते हैं खाने में बुराई क्या है। एंटीबायोटिक वायरल में काम नहीं करती। एंटीबायोटिक वायरस में कॉम्प्लिकेशन कर सकती है। एंटीबायोटिक की अपने भी परेशानी है। तो बिना सोचे समझे ओवर द काउंटर एंटीबायोटिक ना लें, क्योंकि एंटीबायोटिक लेने से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस भी बढ़ता है, जो आगे फ्यूचर में कभी इन्फेक्शन होते हैं तो उनको ट्रीट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। क्योंकि रैम्पेंट यूज ऑफ एंटीबायोटिक, लगातार एंटीबायोटिक हर कोई ले ले, वो बहुत गलत सिचुएशन है। दैट शुड बी अवॉइडेड। ओनली बैक्टीरियल सोर थ्रोट, सिर्फ बैक्टीरिया का सोर थ्रोट है, उसमें एंटीबायोटिक काम करती है। अगर हम उससे परसेंटेज पूछे तो इस टाइम 99% वायरल है और 1% बैक्टीरिया। जब पेंडेमिक नहीं होती है तब 92% वायरल है और 8% बैक्टीरियल है।
तो इस टाइम सिर्फ 1% केस हैं जिनको एंटीबायोटिक काम कर सकती है, 99% वायरल है, उनमें एंटीबायोटिक काम नहीं करेगी। तो ट्रीटमेंट साफ है, सिम्टोमेटिक इलाज है वायरल का। आप गरारे करिए, पैरासीटामॉल पेन के लिए लीजिए, वार्म फ्लूइड्स पानी थोड़ा थोड़ा करके पीते रहिए, हनी और अदरक और मे भी काली मिर्च, अगर कुछ लोग काली मिर्च भी डालते हैं, ये दे आर गुड होम मेड रेमेडीज। हमारी ग्रैंड मदर यही देती थी, तो इससे फर्क पड़ जाता था थोड़ा। सर, एक हमारी जनता की तरफ से एक सवाल है। लोगों के मन में कहीं ना कहीं एक हमेशा एक कह लीजिए एक हेजिटेंसी रहती है कि डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए। मतलब अगर सोर थ्रोट होता है तो हम सोचते हैं कि यार चलो 3-4 दिन में 5 दिन में ठीक हो जाएगा, लेकिन कभी कभी तो वो प्रोलॉन्ग भी हो जाता है और हम ये गौज नहीं कर पाते कि हमें डॉक्टर के पास जाने का राइट टाइम कौन सा होता है। इस बारे में थोड़ा बताइए। राइट टाइम तो ये है, देखो जिसको गले में परेशानी है, अगर वो हेल्दी है, उसको साथ में डायबिटीज नहीं है, हार्ट डिजीज नहीं है, किडनी लीवर डिजीज नहीं है, कैंसर नहीं है, इफ दे आर नॉट एन इम्यूनो सप्रेसेंट, उनको कोई किसी वजह से इम्यूनोलॉजी सप्रेस करने की दवाई ना मिल रही हो, ठीक है, ऐसे पेशेंट अगर टोटली हेल्दी आदमी है तो वायरल जो इन्फेक्शन है वो जनरली 4-5 दिन में अपने आप ठीक हो जाता है। अगर ये ठीक नहीं हो रहा, 5 दिन हो गए और गला भी खराब है, अगर आपके गले में लोकल पेन बहुत ज्यादा हो गई है, दर्द बढ़ गया है, अगर आपका फीवर हाई ग्रेड हो गया है, फीवर तेज हो गया है, ठीक है, आपको कंफ्यूजन हो रहा है, चक्कर आ रहे हैं ज्यादा, वीकनेस बहुत बढ़ गई है, ये वार्निंग साइंस है कि थिंग्स आर नॉट राइट, ये सिंपल वायरल नहीं है, ठीक है। तो ऐसे में आपको डॉक्टर को कंसल्ट करना जरूरी है। अगर डायग्नोसिस में डाउट है, ठीक है, वी आर जस्ट प्रिज्यूमिंग कि ये वायरल है, अगर डायग्नोसिस में डाउट है तो कंसल्ट द डॉक्टर, डॉक्टर राइट पर्सन है, आपको इवेलुएट कर लेंगे, ठीक है। तो जनरली मोस्ट ऑफ द इन्फेक्शन एज आई टोल्ड यू 5-7 दिन में सेटल हो जाता है। तो वी कैन वेट फॉर 5 to 7 days इफ थिंग्स आर गोइंग फाइन। अगर आपका इन्फेक्शन बढ़ नहीं रहा, अगर आपका और कोई हाई ग्रेड फीवर नहीं हो रहा, यू कैन वेट विद माइल्ड सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट एज जो हमने आपको बताया। थैंक यू सर। अब सोर थ्रोट से अब हम थोड़ा सा मूव करते हैं आगे, कॉमन कोल्ड के ऊपर बात करते हैं। सर, कॉमन कोल्ड और फ्लू में क्या डिफरेंस होता है सर? ये लोगों के मन में बहुत ज्यादा सवाल रहता है इस बारे में। कॉमन कोल्ड अगेन एक वायरस, जनरली वायरसेस से होता है। कॉमन वायरस होता है राइनो वायरस, जिससे हम कॉमन कोल्ड फैलता है। और कॉमन कोल्ड का सिम्टम क्या है? आपको नेजल डिस्चार्ज, नाक से पानी बह रहा है, स्टफीनेस, नाक में सांस नहीं लिया जा रहा, नाक बंद हो गई है, हल्का सा सर दर्द शुरू हो गया उसके साथ में, ठीक है, तो नाक से स्मेल भी थोड़ी कम हो गई है बिकॉज नेजल ब्लॉकेज वगैरह हो रही है। ये सिम्टम है कॉमन कोल्ड के। इन सिम्टम्स में जनरली अगेन सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट करेंगे और ये धीरे धीरे 5 से 7 दिन में ठीक हो जाना चाहिए। ये कॉमन कोल्ड है ना। दूसरा जो आप क्या पूछा था आपने, फ्लू। फ्लू हाउ टू सेपरेट नाउ? फ्लू में भी कोल्ड लाइक सिम्टम्स होंगे लेकिन बहुत कम होते हैं। फ्लू में जुकाम खांसी, जुकाम कम होता है, जुकाम जैसे होता है कॉमन कोल्ड जुकाम। फ्लू के अंदर जुकाम कम होता है, बल्कि गला में दर्द ज्यादा होता है और बुखार होता है और बॉडी में पेन्स होती है, वीकनेस होती है, बॉडी एक्स होती है बहुत ज्यादा, तो दर्द होती है, बुखार तेज भी होता है, सडन अचानक बुखार तेज होना, हल्की सी गले में खराश, हल्का सा जुकाम, ड्राई कफ, हल्का खांसी और बॉडी पेन्स, जोड़ों में दर्द, मसल्स में दर्द, वीकनेस, ये फ्लू के साइन है। ये कॉमन कोल्ड से बिल्कुल डिफरेंट है, राइट। कॉमन कोल्ड जुकाम बेली नाक से कनेक्टेड, फ्लू इज बेसिकली पूरी बॉडी से कनेक्टेड, जिससे ये जो नाक वाले सिम्टम और गले के सिम्टम हल्के, बॉडीली सिम्टम ज्यादा है, तो फ्लू थोड़ा उससे बिल्कुल ही अलग कटती है। जी सर, मेरा मिलता जुलता सवाल इसी से सेम सवाल है कि डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए अगर कॉमन कोल्ड भी कभी कभी सस्टेन कर जाता है, 5 दिन से ऊपर हो गया, 6 दिन से ऊपर हो गया, क्योंकि लोग कहीं ना कहीं लापरवाही जरूर कर लेते हैं इस चक्कर में। कॉमन कोल्ड के सिम्टम्स जो कॉम्प्लिकेशंस हैं, अगर वो शुरू हो जाए, फॉर एग्जाम्पल के बतौर, अगर वो साइनस में चला जाए, राइट, इसे कहते हैं जुकाम बिगड़ गया। जुकाम बिगड़ गया मतलब क्या कि अगर साइनस, जो नाक के अगेन आई टोल्ड यू, हड्डियों के बीच में साइनसेस होते हैं, हवा के पॉकेट्स हैं, यहाँ पे फ्रंट में भी साइड्स में भी, अगर ट्रेवल कर जाता है इन्फेक्शन, जो कि जनरली सेकेंडरी इन्फेक्शन होता है, ऊपर से बैक्टीरिया का इन्फेक्शन आ जाता है, वायरस इन्फेक्शन के बाद में जो रॉ एरिया होता है उस पर बैक्टीरिया आके अटैक करते हैं और बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, वो साइनस में जाता है, उसे बोलते हैं एक्यूट साइनोसाइटिस। सो अगर आपका इन्फेक्शन ठीक नहीं हो रहा तो मे बी यू हैव डेवलप्ड एक्यूट साइनोसाइटिस। यही से ही एक कान का कनेक्शन है, एक यहाँ पे डक्ट बनी हुई है जो कान तक कनेक्ट करती है, उसे यूस्टेशियन ट्यूब बोलते हैं। अगर ये इन्फेक्शन नाक के यहाँ थ्रू कान में ट्रेवल करता है तो कान के अंदर इन्फेक्शन हो सकता है, उसे बोलते हैं ओटाइटिस मीडिया।
एक्यूट एक्राइटिस मीडिया बच्चों में ज्यादा कॉमन है, बड़ों में भी हो सकता है लेकिन बच्चों में ज्यादा कॉमन है। तो कान के अंदर दर्द होना, कान के अंदर यहाँ से मवाद आना, ये ओटाइटिस मीडिया की निशानी है। तो ये भी एक बड़े सीरियस कॉम्प्लिकेशंस है। अगेन कान से, नाक से ब्रेन में जा सकता है इन्फेक्शन, जैसे मैंने आपको पहले बताया। ब्रेन में जाने के तो बहुत ही ज्यादा सीरियस है, हेडेक बढ़ जाता है उसमें, आदमी को फिट्स पड़ सकते हैं, उसको एक साइड पैरालाइज हो सकती है, सीवियर हेडेक हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकती है। तो वो सिम्टम्स लोकल ब्रेन इन्फेक्शन के, ब्रेन के इन्वेजन के। तो इस तरह से कॉम्प्लिकेशंस आपके, अगर आपका कोल्ड ठीक नहीं हो रहा 5-7 दिन में और ये नए सिम्टम्स डेवलप हो रहे हैं, ठीक है, तब आपको डॉक्टर पे जरूर जाना। जी। सर, मेरा अगला सवाल आपसे ये है कि क्या शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ कॉमन कोल्ड से रिलेटेड होता है, या इज इट नॉर्मल टू हैव शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ ड्यूरिंग कॉमन कोल्ड? और अगर ऐसा हो रहा है तो सर, किसी को अगर ऐसा किसी को ये प्रॉब्लम हो रही देखो, है तो उनको क्या करना चाहिए तुरंत? पहला अभी हमें आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि आप शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ से मतलब क्या है, सांस के परेशानी से मतलब क्या। अगर वो नाक की ऑब्स्ट्रक्शन है कि आदमी नाक से सांस नहीं ले पा रहा, तो वो भी कहेगा मुझे सांस नहीं आ रहा, लेकिन नाक से नहीं आ रहा। आदमी, इंसान को भगवान ने मुंह भी दिया हुआ है सांस लेने के लिए, नाक से नहीं आ रहा और मुंह से भी नहीं आ रहा। अगर बंदे को वाकई सांस नहीं आ रहा तो नाक और मुंह से उन्होंने ट्राई कर रहा है, सांस नहीं आ रहा, वो शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ है। अगर वो शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ है तो वो एक सीरियस इशू है। कोल्ड वाले पेशेंट को शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ नहीं होती अनलेस उसको एस्थमा हो। अगर एलर्जिक एस्थमा होता है तो उसकी शुरुआत ऐसे ही होती है, पेशेंट को पहले से अस्थमा है, जुकाम हुआ, वो नीचे ट्रेवल किया और उसको शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो गई। नाउ दैट इज अ डिफरेंट मैटर। एक नॉर्मल आदमी में कोल्ड के बाद में शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ नहीं होनी चाहिए। आपको अगेन आइडेंटिफाई कर लिया कि नाक की वजह से नहीं है, नाक नेजल ब्लॉकेज नहीं है, ठीक है। अगर शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो रही है तो उसका मतलब उसका इन्फेक्शन नीचे ट्रेवल कर रहा है। उसको पहले यहाँ से ब्रोंकाइटिस होगी, ब्रोंकाइटिस के बाद में न्यूमोनाइटिस, निमोनिया हो गया और मल्टीपल निमोनिया पैचेस हो गए, वो दैट इज अ सीरियस इशू। सो कॉमन कोल्ड के साथ में शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ नहीं होनी चाहिए। आप कंफर्म करने के लिए दो काम कर सकते हैं। एक तो आप अपना चेस्ट की रेस्पिरेटरी रेट काउंट कर सकते हैं, 1 मिनट में चेस्ट कितना मूव कर रही है। नॉर्मली ये मूवमेंट 14 से 15 बार होती है। अगर वो 24 बार से ज्यादा कर रही है तो इट इज नॉट नॉर्मल कोल्ड, इसको आदमी को नीचे निमोनिया हो रहा है। दूसरी होती है ऑक्सीजन सेचुरेशन। आजकल हर एक के पास में सेचुरेशन के लिए पल्स ऑक्सीमीटर है, ठीक है। आप पल्स ऑक्सीमीटर से लगा के देखिएगा, हर एक इंसान की सेचुरेशन 94% से ज्यादा होनी चाहिए। अगर वो 93% या उससे नीचे हो रही है तो वो सीरियस इशू शुरू हो गया, उसको तुरंत कांटेक्ट करना पड़ेगा, हेल्थ अथॉरिटी को करे या डॉक्टर्स को करे। तो इनसे इनडायरेक्टली पता लगता है कि ये शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ नॉर्मल नहीं है, इट्स नॉट नॉर्मल। तो ये इम्पोर्टेंट। तीसरी एक प्रॉब्लम है एंग्जाइटी। मैनी टाइम आदमी को एंग्जाइटी होती है तो उसको लगता है सांस नहीं आ रहा, सांस नहीं आ रहा। ना, ये थोड़ी सी अलग सिचुएशन है। आजकल ये पेंडेमिक का फैला हुआ है, सारा जुनून फैला हुआ है, तो आपको लगता है मुझे हो गया तो मैं तो मर गया, मुझे आईसीयू में जाना पड़ेगा। तो दैट क्रिएट्स एंग्जाइटी। एंग्जाइटी की वजह से भी शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो सकती है। अब ये डिसाइड करना कि एंग्जाइटी की वजह से कि वैसे है तो आपको डॉक्टर को ही दिखाना चाहिए। ही विल डिसाइड फॉर यू कि वेदर इट्स एंग्जाइटी कॉजिंग शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ और वेदर इट्स एक्चुअली निमोनिया डेवलपिंग। यस। तो बेसिकली जो इसका निष्कर्ष है वो वही है कि खुद से ट्रीटमेंट ना करें, अपने सिम्टम्स को पहचानें और डॉक्टर के पास जाएं जल्द से जल्द। सर, मेरा एक आखिरी सवाल आपसे ये है कि कॉमन कोल्ड को प्रिवेंट करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, और खास करके ये जो बदलते मौसम में, अभी जैसे मौसम में बदलाव हो रहा है, तो इस मौसम में हम अपने आप को कैसे सेफ रख सकते हैं, और क्या कोई ऐसी छोटी घरेलू नुस्खे होते हैं जो कि हमें इस चीज से बचा सकते हैं? देखो, कॉमन कोल्ड के लिए आपको पता है जाड़ों में ज्यादा होता है, तो एक्सपोजर टू कोल्ड शुड बी अवॉइडेड। आदमी को ठंड में जरा अपने आप को कवर करके रखना चाहिए प्रॉपर, ठंड में एक्सपोजर ना हो, ये बहुत जरूरी है। बच्चों को खासकर बचाएं, उनको ज्यादा कॉमन कोल्ड होता है, तो एक्सपोजर टू कोल्ड आपको पहले बचाना पड़ेगा कि ठंड में ना एक्सपोज हो आदमी। दूसरा चीज है, मैंने बताया जिसको इन्फेक्शन नजर आ रहा है, जो आदमी ज्यादा छींक रहा है, जिनकी नाक बह रही है, छींक रहा है, वो आदमी उसको कॉमन कोल्ड है, उससे आपको फैलने के चांसेस हवा के द्वारा ना ज्यादा होते हैं। एज आई टोल्ड यू, उन लोगों से थोड़ा अवॉइड करना पड़ेगा। नंबर 2। नंबर 3 ये है कि जब अगर बाई चांस हो भी रहा है एक को घर में, तो बाकी लोग उससे अलग रहे ना। कोरोना में तो है ही, है कोरोना के बाद भी बाकी लोग फैमिली मेंबर्स को ज्यादा कॉमन, क्योंकि साथ में सारा कॉमन एनवायरनमेंट शेयर कर रहे हैं, तो उसका खाना पीना भी और उससे थोड़ा दूर रहना भी पॉसिबल है। तो डिस्टेंस मेंटेनेंस ये भी जरूरी है, मास्किंग डिस्टेंस भी जरूरी है। अब अवॉइड कैसे करें? अवॉइड में खाने में कोई ऐसी चीज है जिससे कॉमन कोल्ड कम होता है? तो ऐसा फ्रेंकली स्पीकिंग कोई नहीं है। जनरल इम्यूनिटी आप बूस्ट कर सकते हो, आप नेचुरली अगेन टेक लॉट ऑफ फ्रूट्स,
लॉट ऑफ लिक्विड्स, पानी ज्यादा पिए, फ्रूट्स, फ्रेश फ्रूट्स खाएं, सीजनल फ्रूट्स खाएं, कोई स्पेशल महंगे फ्रूट्स खाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और अपने आप को वेल ड्रेस्ड अप, वार्म अप करके रखें। ये कॉमन रेमेडीज है। हनी, यू कैन टेक हनी विद, अगेन आई टोल्ड यू, जिंजर के साथ में हनी ले सकते हो। मुझे नहीं लगता कि वो दूध और हल्दी से कोई मेजर चेंज होता है इसमें, तो दैट इज अनलाइकली। लोग कहते हैं कि ये भी एक फायदा, आई डोंट थिंक, मुझे नहीं लगता उससे कोई मेजर फायदा होता है। तो दैट इज व्हाई लॉट ऑफ फ्रूट्स शुड बी टेक, दैट इज इम्पोर्टेंट, उससे भी अच्छा रहता है। थैंक यू सर। सवाल हमारे पास बहुत है लेकिन समय हमारे पास लिमिटेड है, और इसी के लिए हम आज का ये सेशन यहीं पे वाइंड अप करना चाहेंगे। डॉक्टर गुप्ता, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और हमारे दर्शकों के सवालों का जवाब देने के लिए। जागरण डायलॉग का ये एपिसोड आप दैनिक जागरण के फेसबुक पेज पर देख सकते हैं, और साथ ही कुछ ही देर में ये एपिसोड दैनिक जागरण के यूट्यूब चैनल पर भी अवेलेबल होगा। आज के लिए बस इतना ही। हम नेक्स्ट वेडनेसडे फिर मिलेंगे आपसे एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया।